ये लोग खा रहे हैं चावल दाल और बाकी लोग सब वहाँ है। मिठू आ जाओ। मिठू एक प्लेट अभी दी हूँ, 2 घंटे के बाद फिर से एक प्लेट देना पड़ेगा। अभी चावल दाल दी हूँ, उसके बाद फिर दूध चावल दूँगी, चावल और दूध। अरे लड़ाई नहीं मिठू। ऐसे सो दिया सुगु। मिठू हाँ मिठू मिठू को नींद लग रही है ना मिठू। मिठू मिठू को नींद लग रही है। हाय मेरा मिठू कितना सुंदर है, मेरा मिठू कितना प्यारा है। मिठू को नींद लगती है तो सीने से लगा लेता है मेरा मिठू और सोने लगता है मेरा मिठू, है ना मिठू। हाँ हाँ, देखिए मेरा मिठू कितना प्यारा है। मैं लेटी थी और आकर मेरे पास इस तरह से कराने के लिए बोलने लगा, है ना मिठू। और मिठू को बहुत अच्छा लगता है ऐसे करने पे, नींद भी लगती है मिठू को। कभी भी सोता है तो यहीं पे आ जाता है मेरे पास। ना मिठू, तुमको अच्छा लग रहा है मिठू ऐसे करने पे। मिठू रोए, मिठू को अच्छा लग रही है ऐसे करने पे। मिठू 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 हाय मेरा सुग्गू कितना सुंदर है रे मेरा सुग्गू। हाय मेरा मिठू सो भी गया का मिठू। मिठू मेरे मिठू मिठू मिठू, इसको अच्छा लगने लगता है तुरंत सो जाता है। मिठू क्या हुआ, क्या हुआ मिठू। मिठू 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 क्या हुआ, सो जाओ सो जाओ, हाँ सो जाओ सो जाओ मिठू। क्या हुआ, सो जाओ ऐसे सो जाओ, ऊपर नहीं ऐसे नीचे नीचे। चलो सो सो जाओ। सो जाओ तुम सो जाओ सो जाओ। मिठू दीदी बोलो। मिठू का कान चेक करते हैं ना कहाँ पे है। ये देखिए यहीं पे है मिठू का कान, यहीं पास है मिठू का कान, है ना मिठू। मिठू
यहीं पास है कहीं ना कहीं मिट्टू का कान। अरे मेरी शुगू, सोना को नींद लग रही है? मेरे मिट्टू को नींद लग रही है? ये सोना, सोना मिट्टू, मिट्टू, मेरे मिट्टू को नींद लग रही है ना मिट्टू? मिट्टू को ऐसे करने से अच्छा लग रहा है ना मिट्टू? मिट्टू को ऐसे करने से अच्छा लग रही है ना मिट्टू? बोलो मिट्टू, बोलो मिट्टू। बोलो सुग्गू। देखिए भाई इसको कितना अच्छा लग रहा है, एकदम चुपचाप है, शांत। क्या? सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ मिट्टू, सो जाओ। इसको ऐसे ऐसे करे तो भी इसको अच्छा लग रहा है। मिट्टू, बोलो मिट्टू।